Hello, you're watching HW News. This is me, Anusha. Following the Jamnagar Sessions Court ordering life imprisonment to former IPS officer Sanjiv Bhatt for his alleged involvement in two decades old custodial death case, his wife Shweta Bhatt has said that he has been sentenced for a crime he did not commit. His wife Shweta Bhatt even criticized the Indian Police Service Association of Gujarat for not standing up for him. You didn't stand by him, you didn't protect him. He keeps fighting for his battle against this vindictive government. The question is, till what end are you prepared to remain as silent spectator? That's what Shweta Bhatt said. Well, Mr. Sujit, Nair, our managing editor, had already done an editorial on this where he is talking about the politics, law and justice of our country. Also, we have done a timeline on this case that goes back to almost 29 years. We will link both these reports in the description box below, so please do have a watch. Now, Sanjiv Bhatt belongs to the state from where our country's two most powerful men come from, Narendra Modi and Amit Shah. Referred to as the Gujarat riots whistleblower, the sacked IPS officer Sanjiv Bhatt was sentenced to life imprisonment on 20th of June of 2019 in a case that goes back to around 1990. Now, along with him, retired Constable Praveen Singh Zala also got the same sentence after both were found guilty in a custodial death of a 40-year-old man. Prabhudas Vaishnani, who is a resident of Jamjodhpur, was one of the 133 people who were detained by the police during the Bharat Bandh, which had a nod from the Bharatiya Janata Party veteran L.K. Advani. Now, Sanjiv Bhatt was also known as a vocal critic of Prime Minister Narendra Modi, who was then the Gujarat's chief minister. We at HW News had taken an exclusive interview of Sanjiv Bhatt's wife Shweta Bhatt, where he told us that the government is continuously harassing her family, phones being tapped, destroyed their 30-year-old house, no proper security arrangement for them and many more. Now let's have a look on that. This is an absolutely baseless order. We condemn this order. We are disappointed by this order. We'll be going to the High Court with an appeal. जिस तरह से ये पूरी बातें हो रही हैं, कोई भी आदमी को एक फेयर ट्रायल तो मिलना ही चाहिए। वो क्यों नहीं दिया जा रहा? पहली बात। लड़ाई लड़ने के लिए यू नीड डॉक्यूमेंट्स, तो क्यों नहीं दे रहे? जो भी चीज मांगते हो कह रहे कि डिस्ट्रॉय हो रहे। This is a 30-year-old case, ऐसी बात नहीं। किन लोगों ने अरेस्ट किया, किन लोगों ने उनकी जुबानियाँ ली, लोगों ने क्या जुबानियाँ दी थी, किसी ने देखा था, जेल स्टाफ, डॉक्टर रिपोर्ट्स, ट्रीटमेंट रिपोर्ट्स, कितनी सब चीज़ें होती, मैजिस्ट्रेट रिपोर्ट, एक भी चीज़ के डॉक्यूमेंट्स मांगो तो कहते डिस्ट्रॉय होते। 300 लोगों को उन्होंने कहा कि विटनेसेस हैं, उनमें से 29-30 लोगों को बुला के निपट लेते हैं पूरी बात। क्यों? Why is this waste? हमें क्रॉस एग्जामिन क्यों करने दे रहे? ये 30 लोग ऐसे हैं जिनमें कोई भी जो इम्पोर्टेंट विटनेसेस हो उनको तो बुलाया ही नहीं, जिन्होंने अरेस्ट किया था, जिन्होंने जुबानी आनी थी, कोई नहीं। ये लोग भी एकदम से जो एक कमरे से दूसरे कमरे में फाइल लेके गए हों, ऐसे लोग हैं ये जो 30 लोग हैं, जो IOs हैं, पुलिस वाले हैं, किसी को नहीं बुलाया। भाई, हमें डिफेंस विटनेसेस एक भी एग्जामिन करने नहीं दे रहे, क्यों? ये हमारा हक है, फिर भी नहीं। नारायण रेड्डी करके एक डॉक्टर है, जो ही इज एन MD फॉरेंसिक मेडिसिन प्लस LLB है। इन्होंने पूरे इसमें ओपाइन किया है, उन्होंने कहा पूरे ट्रीटमेंट पेपर्स देखे, सभी डॉक्टर्स की रिपोर्ट्स देखे, उसके बाद ही से कि दिस हैज नथिंग टू डू विद रेप्टोमायोसिस, और ये मार की वजह से नहीं हुआ है। अगर अपने मानते हैं कि चलो ये कुछ हुआ तो उनका रिपोर्ट भी कंसिडर नहीं करते, उनको बुलाने नहीं दे रहे हैं। व्हाट डज दिस ऑल सजेस्ट कि आप किस तरह से कुछ भी कर करा के एक केस में बेल की प्रोसीजर आप एकदम स्लोली जा रहे हो, 9.5 महीने से बेल नहीं मिल रही है, उसमें आपको कोई जल्दी नहीं, बहुत डिले कर रहे हो कंटिन्यूस, वहाँ संजीव को फंसा के रखना, दूसरे केस में एग्जैक्टली एकदम फास्ट चला के डे टू डे बेस पे कोई बीमार है तो भी अलाउ नहीं करना,
आप इसका ट्रायल खत्म कर रहे हो और उसको एक ऐसे वर्डिक्ट में फंसा देते हो जो लाइफ इम्प्रिजनमेंट है, और वो भी कोई फैक्ट्स को कंसीडर नहीं कर रहे। ये केस की पूरी तपास सीआईडी क्राइम को दी जाएगी। सीआईडी क्राइम ने पूरे हर एक विटनेस को बुला के, ऑफिसर्स को बुला के, कितने पेजेस में पूरा उसका एक रिपोर्ट तैयार किया था। उसमें दे हैव सेड कि आफ्टर गोइंग थ्रू ईच एंड एवरी थिंग, ये प्रूव ही नहीं होता है कि संजीव भट्ट ने अरेस्ट किया था या उनकी कस्टडी में था या उसने भी कुछ भी उनको इंटरोगेट भी नहीं किया था। मारने की बात तो एक बाजू, ये उनका ज्यूरिसडिक्शन भी नहीं था। तो ये रिपोर्ट्स भी आप कंसिडर नहीं कर रहे हो, वहाँ से जहाँ उन्होंने पूरी क्लीन चिट दी है, सीआईडी क्राइम ने दी है, हमने तो जाँच नहीं करी। कोई भी चीज़ का बेस लिए बिना आपने ठान ली हो जैसे कि इसको कन्विक्ट ही करना है, ये अब इसको आप क्या कहेंगे? वेंजेंस नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे? पी फेयर ट्रायल तो है ही नहीं। पिछले एक साल से ये लोगों ने हमें इतना परेशान किया, 30 साल पुराने घर में रह रहे हैं, पुराना घर है, कभी कोई अंदर एडिशन नहीं किया, इसके पूरे नापे हुए कमरे हैं, नाप के एएमसी ऑफिसर्स के सिग्नेचर्स हैं, फिर भी वो लोग हमारा आधा घर पीछे का तोड़ देते, कहते इल्लीगल, टाइम नहीं देते, चीज़ें बाहर निकालने का टाइम भी नहीं देते, कोर्ट में जाने का तो टाइम देते नहीं है, मगर हम कहते कि हमें हमारी चीज़ें निकालने को इतना टाइम भी देते। मेरे ड्रेसिंग रूम में अलमारी, साड़ियाँ, कपड़े के साथ तोड़ देते, किचन में हर एक चीज, बर्तन गैस के साथ तोड़ के चले जाते। हमारी सिक्योरिटी हटा दी गई है पूरी की पूरी, हमें इन्फॉर्म भी नहीं करते हैं कि कल से आपके यहाँ सिक्योरिटी ये रीजन से नहीं है। नरेंद्र मोदी के सामने खड़ा होना वो भी एक बड़ी बात ही है। मैं इलेक्शन पर लड़ी हूँ उनके सामने, सिमी के लोगों को गिरफ्तार किया था, काफी दुश्मन भी होते हैं जी। अब ये माहौल में अगर आप सिक्योरिटी हटा लेते हो, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था कि उनको वाई कैटेगरी सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए, वो तो की नहीं, एकदम मिनिमल सिक्योरिटी दी थी वो भी पूरी हटा ली गई। मेरा एक्सीडेंट होता है, मेरी स्ट्रेन सर्कमस्टेंसेस, जिस रोड पे डंपर अलाउड नहीं है वो रोड पे डंपर आ जाता है बड़ा सा, ड्राइवर सीट पे एग्जैक्टली मैं जहाँ ड्राइव कर रही हूँ वहीं पे बैंक करती है गाड़ी, गाड़ी के कोई नंबर प्लेट्स नहीं, कुछ भी, कोई पेपर्स नहीं, ड्राइवर के पास भी उसका कुछ भी नहीं। अब आप क्या करेंगे इसको? मैं जहाँ भी जाती हूँ ये लोग मेरे फोटोज खींचते हैं, उनको पूरा पता होता है कि आज भी ये हॉस्पिटल गई, आज भी इसको मिलने गई, और ये पूरे फोटोग्राफ्स डेट के साथ आते हैं। मेरे घर के आजू बाजू कॉन्स्टेंट लोग घूमते रहते हैं, कौन आता है, कैसे आते हैं, मेरे फोन स्टेप होते हैं, कॉन्स्टेंट डर का माहौल बनाए रखते हैं। मेरे बच्चे हैं, मैं हूँ, मेरे पेरेंट्स हैं, सब है, सब इस सिचुएशन में कैसे रिएक्ट करें? मेरा हस्बैंड है ही नहीं। क्या आपको लगता है कि 35 साल की सर्विस के बाद अगर कोई अफसर इतना एक्सपेक्ट करे कि उसको फेयर ट्रायल मिले, दूसरी बात कि उसका फैमिली सिक्योर रहे, क्या ये बहुत बड़ी बात है? वो तो मैं कह रही हूँ कि ट्रायल को जो डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो भी नहीं दे रहे, वो कह रहे डिस्ट्रॉय हो गए। हम कह रहे हैं कि विटनेसेस को बुलाओ तो नहीं आने देते, क्रॉस एग्जामिन नहीं करने देते हैं, हमारे डिफेंस विटनेसेस को क्रॉस एग्जामिन नहीं करने देते, इसमें तो फेयर ट्रायल की बात ही कहाँ है। देखो आजकल का माहौल जैसा है, काफ़ी लोग डराए हुए हैं, काफ़ी लोग हैं जो हम जैसे जो झगड़ भी रहे हैं, जो सामने आए हैं कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, सेकुलरिज्म के लिए, लोगों के लिए खड़े हुए हैं, कितने लोग हैं जो सस्टेन कर पा रहे हैं? अब हम जो संजीव भट्ट और उसकी फैमिली है जो सस्टेन कर ले गए, मगर फिर उसको कब तक खींचोगे? अंदर से नंटिंग पूरी पब्लिक, पूरा समाज, पूरे यूथ, पूरी महिलाएं बाहर आके ये कंडेम नहीं करेगी कि नहीं ये गलत हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए, तभी माहौल बदलेगा। सभी ऑफिसर्स, पुलिस ऑफिसर्स, मैं तो रिक्वेस्ट करती हूँ सभी लोगों को कि प्लीज़ बाहर आइए, कंडेम कीजिए बातें, क्योंकि ये एक घर की या एक अफसर की बात नहीं है, ये पूरे देश की बात है। आज जो हमारे साथ हो रहा है कल आपके साथ भी हो सकता है।
देखो ये जो केस है वो 30 साल पुराना है। 30 अक्टूबर 1990 अडवाणी जी ने यात्रा निकाली थी। वो यात्रा मुलायम सिंह यादव ने मेरे ख्याल से रोक दी थी। उसके बेस पे राइट्स हो गए, बीएचपी वालों सबने राइट्स हो गए। जाम जोधपुर में भी वो राइट्स हुए थे जोर शोर से अनकंट्रोल। संजीव का वहाँ एएसपी थे, उनका ये ज्यूरिस्डिक्शन नहीं था, वो तो कहीं और जगह पे थे। तो वहाँ के एसपी ने उनको कहा कि आप नज़दीक हो तो आप पहले पहुँचो, मैं पहुँचता हूँ। सो संजीव बैंक पहली बार फॉर द फर्स्ट टाइम वहाँ गए तो पता चला कि कर्फ्यू था। ये जो लोग थे वो आसमी राइटिंग कर रहे थे, घर जला रहे थे, मस्जिद जला रहे थे, मुसलमानों के घर जला रहे थे, वो सब बातें हो रही थी। तो वहाँ की लोकल पुलिस ने इनफैक्ट 133 लोगों को गिरफ्तार कर लिया था। संजीव के वहाँ पहुँचने से पहले ये लोग गिरफ्तार हो चुके थे, कस्टडी में थे। संजीव जब पहुँचते हैं तब तो दे वर ऑलरेडी इन द कस्टडी। अब संजीव भट्ट तो इनको गिरफ्तार करता है ना, अरेस्ट करता है ना, उनको इंटरोगेशन करता है ना, कस्टडी में डालते हैं ना, उनका वो ज्यूरिसडिक्शन है। अब ये बात इतनी इसमें से ये लोगों ने कहा कि एक जो आदमी है उसको कस्टडी में मारा। अब 30 तारीख को इनको ये लेके गए, फर्स्ट को तो जामनगर जुडिशियल कस्टडी में दे देते हैं उनको ना। यहाँ पे किसी डॉक्टर ने एग्जामिन किया, उसके रिपोर्ट में नहीं है कोई मार के निशान, इंटरनल एक्सटर्नल कुछ भी नहीं है। कोई पुलिस वाले ने उनको देखा नहीं है, किसी ने अंदर ले जाते हुए नहीं देखा, बाहर निकालते हुए भी नहीं देखा। अब वो पहले से कस्टडी में थे तो संजीव भट्ट कैसे जाएंगे, वो और उनकी टीम, वो तो वहाँ का मुआयना करके फिर निकल गए थे। अब ये पूरी बात है, जब उनको बाहर जुडिशियल कस्टडी में ले जाना होता है तब मैजिस्ट्रेट के पास पेश करते हैं। मैजिस्ट्रेट ने भी उनको पूछा, वो खुद चल के एकदम आराम से आए थे, कोई प्रॉब्लम की कभी कोई बात नहीं की, कोई मिसट्रीटमेंट टॉर्चर की बात नहीं की है। देन दे आर सेंट टू जामनगर। अब उनकी कोई पर्सनल रीजन होगा या उनकी कोई पर्सनल हेल्थ का इश्यू होगा, कल को कोई आदमी को कोई प्रॉब्लम है और अरेस्ट होता है, फिर बाहर जाके उसके साथ कुछ हो जाता है, ये 18 दिन के बाद गुजर जाते हैं। अब जब गुजर जाते हैं तब उनकी ट्रीटमेंट होती है राजकोट के हॉस्पिटल में। वहाँ से वो लोग ने कोई डिमांड नहीं की थी, वहाँ भी कोई उन्होंने कोई ट्रीटिंग डॉक्टर्स को कभी कुछ कहा नहीं, कोई कंप्लेन नहीं, कुछ भी नहीं। उनका बॉडी सौंपा जाता है उनके फैमिली को, तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं। हॉस्पिटल वालों को भी नहीं लगता है कि इसमें कुछ करने की ज़रूरत है, एक सिंपल जो केस जैसे होता है वैसे हुआ। वो लोग जा रहे थे वापस, ऑन द वे जामनगर में चाय पानी के लिए रुकते हैं ये लोग। वहाँ कोई बीएचपी वाले लोगों ने उनको मिला और कहा कि अरे तुम पोस्टमार्टम कराओगे तो तुम्हें पैसे मिलेंगे, बस ये बात है। वहाँ उन्होंने एक एप्लीकेशन दी पोस्टमार्टम की और वो एप्लीकेशन गेट्स कन्वर्टेड इनटू एन एफआईआर फिर लेटर। Not only Sanjiv Bhatt, but several police officers who were investigating the 2002 violence and the series of alleged fake encounters have reportedly been targeted by the Gujarat government and continue to face consequences of their involvement even now. According to a report by Times of India, with the help of a data accessed from National Crime Records Bureau, it talks about that as many as 180 custodial deaths have took place in Gujarat between 2001 to 2016. However, no police personnel have been punished for any of these deaths in this time. But with IPS Sanjiv Bhatt's case, surely rise a lot of questions whether it is a political motive or not. Do let us know what you think in the comment box below. For more news updates, log on to www.hwnews.in.